अगर सुबह उठते ही आपका दिल भी अंडा पराठा देखकर रोने को करता है तो अब रोने धोने की ज़रूरत नहीं। आलू को उठाएं, कद्दूकस पर इसका गुस्सा निकालें और मिनटों में बनाएं क्रिस्पी सा नाश्ता। अस्सलामुअलैकुम, अनजान कुड़ी कुकिंग व्लॉग में खुशामदीद। आज हम नाश्ते की झटपट रेसिपी बनाने जा रहे हैं, तो बनाना शुरू करते हैं। 3 अदद हमने आलू लिए हैं, इन्हें धोकर हमने रख लिया है। ये आलू तकरीबन आधा किलो के करीब होंगे। धोकर हम इनका छिलका उतार लेंगे। इन तमाम आलूओं का छिलका उतारने के बाद हम एक ग्रेटर लेंगे और ग्रेटर की मदद से तमाम आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। ये नाश्ता इतना क्रिस्पी और मज़ेदार बनता है कि पड़ोसी भी खुशबू सूंघकर प्लेट लेकर आ जाएंगे। ये रेसिपी इतनी आसान है कि अगर आप नींद में भी होंगे तब भी बिल्कुल परफेक्ट बनेंगी। और अब हम इन तमाम ग्रेट किए हुए आलूओं को दबा दबा के इसका सारा पानी निकाल लेंगे। पानी निकालने के बाद हम ये पानी जो ज़ाया हो गया है इसको गिरा देंगे और 1 चम्मच हम भुने नमक का डालेंगे आलूओं में और इसके बाद ठंडा पानी डाल देंगे। ठंडा पानी डालने के बाद हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। नमक और ठंडा पानी डालने से हमारे आलू का जायका मीठा नहीं बनेगा और क्रिस्पी हमारा नाश्ता तैयार होगा। अब हम 10 मिनट के बाद तमाम आलूओं का फिर दबा के पानी निकाल लेंगे। सारा पानी निकालने के बाद बाकी पानी हम ज़ाया कर देंगे। उसके बाद हम स्पाइसेस शामिल करेंगे। आधा चम्मच ज़ीरा, थोड़ी सी मेथी और थोड़ा सा चाट मसाला, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच लाल मिर्च और सूखा धनिया 1 चम्मच। और इसके बाद हम हरा धनिया काटा हुआ शामिल करेंगे और इसके बाद पुदीने के पत्ते काट के हम इसमें डाल दिए हैं। पुदीने के पत्ते का जायका बहुत ही अच्छा आता है। इसके बाद हम मैदा लेंगे। मैदा हमने लिया है 3 चम्मच बड़े खाने वाले। इसको हम इसमें मिला के मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि हमारा जो मसाला है वो अच्छे से बन के तैयार हो जाए। इसके बाद हम इसे गोल गोल से आलूओं को बना लेंगे, गोल गोल कर लेंगे और ये हमारे तमाम नाश्ता बना के हमने तैयार कर लिया है। इसके बाद हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम ऑयल डालेंगे। ऑयल हम अच्छे से पका लेंगे। पकाने के बाद हम मीडियम आंच कर देंगे। मीडियम जब हम आंच करेंगे तो हमारे ये नाश्ता जलेगा नहीं और अच्छे से बन के तैयार होगा। ये हमारे आलू ग्रेट किए हुए हैं, कच्चे हैं, इसलिए थोड़ी देर लेंगे पकने में। हम आंच तेज़ कर देंगे तो हमारे आलू कच्चे रह जाएंगे और नाश्ता अच्छे से बन के तैयार नहीं होगा। ये हमारा क्रिस्पी सा नाश्ता बन के तैयार है और ये रेसिपी इतनी आसान है कि अगर आप नींद में भी होंगे तब भी बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगी। सस्ते का सस्ता, मेहनत में भी कम और जायके में ऐसा कि खाकर पेट भर जाएगा मगर दिल कहेगा एक और हो जाए। आज ही बनाएं और घर वालों की तारीफ़ें पाएं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को अनजान कुड़ी कुकिंग व्लॉग को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और दुआओं में हमें बहुत याद रखिएगा। मिलते हैं अगली रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।